राम राम जी दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के अंदर आपका स्वागत है। तो जैसे कि जो हमारी जो स्प्लेंडर बाइक थी वो वापस कमबैक हो चुकी है और अभी इसका इंजन का काम चल रहा है। इंजन का काम हो चुका है, अंदर का मतलब कि बाहर का जो पेंट वेंट है वो चल रहा है। तो आप इंजन की कंडीशन एक बार देख लो। ये देख सकते हैं दोस्तों इंजन की कंडीशन कैसी है, मतलब कि हर तरीके से फेल्ड हो रखी है। ये देख सकते हैं स्लप मोटर और आगे से पीछे से मतलब चारों तरफ से इंजन की कंडीशन थोड़ी सी बेकार हो चुकी है। तो बेकार कंडीशन को देखते हुए हमने बाइक के इंजन पर ओनली स्प्रे कर दिया है। तो आप अब स्प्रे किए हुए इंजन को देख सकते हैं। ये 2011 का मॉडल है दोस्तों। यानी बाइक कितनी पुरानी है। और अब देखो इंजन की लुकिंग, मतलब कि ना कोई स्क्रैच ना कोई गंदगी, बिल्कुल इतनी सफाई से कलर किया है हमने कि दोस्तों पूछो मत। बिल्कुल एकदम जी जान आ गई इंजन के अंदर। अब ये बाइक में इंस्टॉल होने जा रहा है।